हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल वीनास कुकरी एंड मोर। सर्दी का मौसम आ गया है। अक्सर लोगों को कफ़ और कोल्ड की शिकायत होने लगती है। आज हम बना रहे हैं कोल्ड और कफ़ को रोकने के लिए बहुत ही मज़ेदार कैंडी। आप और बच्चे भी इसको बहुत मज़े से लेना पसंद करेंगे और ये आपके मुंह में बहुत अच्छे से घुल भी जाएगी। इसके लिए हम ले रहे हैं 20 से 25 ग्राम अदरक को हम रोस्ट करेंगे। अब हम अदरक का छिलका जो है उतार लेंगे। हमने ये छिलका उतार लिया है। अब इसको हम छोटा छोटा काट कर और इसको बारीक मिक्सी के जार में पीस लेंगे। ये अदरक हमारी पिस चुकी है। पे फ्राई पैन रखती है। पैन में आधा चम्मच देसी घी का मैं डाल रही हूँ और इसी में हम अदरक पीसी वो ऐड कर देंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हमें इसको थोड़ा सा भूनना है। हम इसे सिर्फ 2 मिनट के लिए हल्का सा भून लेंगे। ये हमने थोड़ा 20 से 25 ग्राम के करीब गुड़ लिया है और इसको अब हम थोड़ा बारीक काट लेंगे। ये हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अब हम इसे अदरक जो हमारा हल्का सा भून गया है, अब हम इसमें ये गुड़ को ऐड करेंगे और हल्की फ्लेम पर हम इसको पिघलने तक घुमाते रहेंगे। ये गुड़ अब पिघलने लगा है और इसमें हम बहुत छोटा आधा चम्मच जो है वो नमक का ऐड कर रहे हैं। इसमें हम आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर का डाल रहे हैं। दालचीनी का पाउडर वो इसमें ऐड कर रहे हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर हम इसमें ऐड कर रहे हैं। ये गुड़ अच्छे से गाढ़ा हो गया है और हम गैस को बंद कर रहे हैं। ये हमारा जो मिक्सचर है वो ठंडा हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा मिक्सचर लेकर और ऐसे हल्की हल्की गोलियां बनाकर प्लेट में रखते जाएंगे और इसी तरह हम सारी गोलियां जो है बना लेंगे। ये हमने गोल गोल कैंडी के रूप में बनाकर रख दी है। हमें हल्का जब कोसा हमारा मिक्सचर होगा तभी हमने ये गोलियां बनानी है, नहीं तो वो जो गुड़ है वो जुड़ जाएगा। इसे हम किसी जार में डालकर रख सकते हैं और ये काफ़ी दिनों तक ख़राब भी नहीं होगी। ये कैंडी बिल्कुल चॉकलेट जैसे तैयार हो गई है। आप सुबह शाम अगर एक एक कैंडी रोज़ ले लेते हैं तो आपको कफ़ और कोल्ड होने की शिकायत कम से कम होगी। आप बच्चों को भी एक कैंडी रोज़ दे सकते हैं और बच्चे भी इसको बहुत अच्छे शौक़ से खा लेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब करें और आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप लाइक भी ज़रूर कीजिए। आपको मेरी ये रेसिपी या घरेलू रेमेडी कैसी लगी है, अपने अनुभव आप मुझसे शेयर कर सकते हैं।